कौन है दरवाजा पीट रहा है? अरे भाई थक गया, अब नहीं भाग सकता मैं। अरे क्या रे चश्मिश, क्या हुआ? अरे चंपा, तू इतनी जल्दी कैसे आ जाती है? कैसे आ जाती हूँ? रुक जा चंपा, मैं तुझे एक जादू दिखाता हूँ। ये देख, 1 2 3। अरे चश्मिश, तूने मेरे ऊपर क्या फेंक दिया? अरे ये चश्मिश किधर भाग गया? आज तो इसे मैं छोड़ूंगी नहीं।